हेलो फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट अरविंद कुमार। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे गिरलेंटस सिरप के बारे में। गिरलेंटस सिरप जो कि वार्डेक्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनाती है और ये 100 ml का बोतल में आता है। इसका मार्केट प्राइस 126 रुपये है। किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से आपको मिल जाएगा। बहुत फेमस सिरप है ये खांसी का। ये देखिए कांच का बोतल में आता है। बात कर ले कंपोजिशन का गिरलेंटस सिरप का, तो डेक्सोमेथ्रोफेन हाइड्रोब्रोमाइड आपका 5 mg है। क्लोरफेनाएमीन्स आपका 2.5 mg है। गौफेंसिन आपका 50 mg है। और अमोनिया क्लोराइड 60 mg है। गिरलेंटस सिरप देखिए इंडिकेशन में, देखिए ध्यान से, ऑल टाइप ऑफ कफ, कॉमन कोल्ड एंड ब्रोंकोचाइटिस। गिरलेंटस सिरप ऑल टाइप कफ माने किसी तरह का खांसी में भी इस्तेमाल हो सकता है। दोस्तों हम बता दें कि खांसी दो टाइप का होता है, एक ड्राई कफ होता है और एक वेट कफ होता है। मतलब एक सूखी खांसी और एक बलगम वाली खांसी। दोनों सिरप का आपका अलग अलग सिरप आता है, लेकिन गिरलेंटस सिरप आप जो देख रहे हैं ये दोनों में लाभदायक है। इसके नीचे लिखा भी है, देखिए, एंटी एलर्जिक नॉन नारकोटिक्स कफ सिरप। मतलब एंटी एलर्जिक और नॉन नारकोटिक्स, इसमें कोई भी इसे पीने से सडेशन नहीं हो सकता है। और किसी तरह का भी खांसी हो, सूखी खांसी या बलगम, या खांसी के साथ एलर्जी हो, नाक बहता हो, आप कई तरह का सिरप लेकर थक चुके हैं तो गिरलेंटस सिरप उसमें लाभदायक है। बात कर लेते हैं जिन व्यक्ति को सीने में कफ जम गया हो, बाहर नहीं निकल रहा हो, तो उसमें लाभदायक होता है गिरलेंटस सिरप। जो व्यक्ति लंबे समय से खांसी नहीं ठीक हो रहा है वो भी इस्तेमाल में ले सकता है गिरलेंटस सिरप। खांसी में अगर एलर्जी हो, सर्दी जुकाम, तो उसमें भी लाभदायक होता है गिरलेंटस सिरप। ये रहा गिरलेंटस सिरप का अपना यूज। अब बात कर लेते हैं गिरलेंटस सिरप किस किस व्यक्ति को नहीं लेना चाहिए। और गिरलेंटस सिरप किसी को हार्ट की समस्या हो उसे नहीं दिया जा सकता है, या किसी को फेफड़े की समस्या हो उसे भी नहीं दिया जा सकता है गिरलेंटस सिरप। या किसी व्यक्ति को लंबे समय से कोई दवा चल रहा हो तो उसको भी गिरलेंटस सिरप नहीं चलता है। गिरलेंटस सिरप देने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अब बात कर लेते हैं क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए गिरलेंटस सिरप लेने के लिए। गिरलेंटस सिरप ले रहे हैं तो ड्राइविंग मत करें, नहीं तो ड्राउनियस हो सकता है, जैसे कि आप डिस्टर्ब होगा ड्राइविंग करना। और गिरलेंटस सिरप पीने के बाद आप अल्कोहल ना लें, क्योंकि अल्कोहल लेने के बाद गिरलेंटस सिरप का साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा होता है। ये रहा सावधानी। बात कर लेते हैं डोज का गिरलेंटस सिरप का। तो गिरलेंटस सिरप 15 साल के ऊपर वाले व्यक्ति को 5 ml 3 टाइम दिया जा सकता है। ज़्यादा खांसी हो तो, और नॉर्मल खांसी है तो 5 ml 2 टाइम दें। ये रहा डोज। अब कितने दिन तक ले सकते हैं गिरलेंटस सिरप? तो गिरलेंटस सिरप आप कंटिन्यू 7 दिन तक ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गिरलेंटस सिरप का साइड इफ़ेक्ट को। गिरलेंटस सिरप लेने के बाद अगर पेट में दर्द हो रहा हो, चक्कर आ रहा हो, घबराहट होने लगे, उल्टी की तरह मन होने लगे, नौजिया होने लगे, शरीर पर किसी तरह के दाना दिखाई दे, चकता चकता होने लगे, तो उसमें गिरलेंटस सिरप तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही लें। ये रहा गिरलेंटस सिरप की जानकारी। और जानकारी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, क्योंकि हम इसी तरह से मेडिसिन के बारे में वीडियो लेकर आते रहते हैं।